इस बगीच के बच्चे को 8 दिन हो गए हैं। उसकी माँ ने उसको अपने मटकी से बाहर निकाल दिया था, जिसके करके हमने देखा कि इसको फीड प्रॉपर नहीं मिल पा रहा है। उसके फीड के लिए हमने इसके खाने के फॉलर को उतार कर इसके खाने लायक बनाया और उसमें पानी मिलाकर स्पून की हेल्प से हम इसको फीड करवा रहे हैं। इसको आज अप्रॉक्सीमेटली 8 दिन हो चुके हैं। अगर आप भी ऐसा देखें तो आप इस तरह से फीड कर सकते हैं न्यू बॉर्न बगीज को।